बेटा चल दिवाली की शॉपिंग करने चलते हैं। हाँ ठीक है अम्मी, आज तो सारी शॉपिंग कर ही आऊंगा। तुझे जो भी सामान लेना है ले लेना और फिर आधे घंटे के बाद में कार के पास में मिल जाना। ठीक है अम्मी। हाँ भैया, पटाखे पैक कर दो, ये रॉकेट पैक कर दो, ये गंगा जमुना पैक कर दो, ये 4-5 फुलझड़ियों के पैकेट रख दो, ये छोटे मोटे बम भी पैक कर दो और वो 8 शॉट भी पैक कर दो। A few minutes later. ये क्या है? मेरी दिवाली की शॉपिंग। और नए कपड़े? उनका क्या करूंगा, वो पिछली बार लिए तो थे। अगर तुझे यही लेना था तो ऐसे ही पैसे जला देता।